बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सवाल है जी कि नमाज के अंदर डकार लेना कैसा है। कि बाज़ हज़रात मोटी मोटी डकारें लेते हैं कि आस पास वालों को भी कराहत होती है। तो याद रखिए कि नमाज के अंदर डकार लेना ये मकरूह है। हत्तुल इम्कान इसको रोकने की कोशिश करनी चाहिए, और अगर गैर इख्तियारी तौर पर आए तो फिर भी इतनी आवाज़ को पस्त कर लेना चाहिए, आवाज़ को रोकना चाहिए कि दूसरे को आवाज़ कम से कम जाए।